तो आज मैंने मी.com से एक केबल मंगाया है, तो आइए उसका रिव्यू करते हैं, अनबॉक्सिंग। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत पैक। इस पे दिवाली विथ मी, सेलिब्रेट दिवाली विथ मी। हालांकि अभी कोई डिस्काउंट वगैरह तो मुझे नहीं मिला है, आगे हो सकता है दे कुछ। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत पैक। आइए अब इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। वाओ, ये मी डेटा केबल, यूएसबी केबल। टू वे फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है ये केबल। ये मी.com से मुझे 199 रुपीज़ में मिला है। और पैकिंग बहुत बढ़िया है। सबको रखते हैं साइड में। और ये मी का ये सील खुल गया और ये इसके अंदर से निकला। ये देखिए, इसकी पैकिंग इतनी बढ़िया से की हुई है। पैकिंग बहुत बढ़िया है। ओरिजिनल मी का चार्ज डाटा केबल है यूएसबी। आप लोग मंगा सकते हैं। तो धन्यवाद मित्रों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। इसी तरह के नए नए प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग देखने के लिए, और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।